हेलो फ्रेंड्स, हमारे को इस गाड़ी में प्रॉब्लम आ रही थी गियर शिफ्टिंग हार्ड और इस गाड़ी में अब नॉर्मल नॉइज़ थी। इसमें हमें क्लच प्लेट टूटी हुई मिली है, जैसे अभी आप वीडियो में देख रहे हो। इसमें कस्टमर ने हमें खुद बताया कि वो ना अपना जो ड्राइविंग साइक पैटर्न है वो सही नहीं है उसका। वो बहुत ही रफ गाड़ी चलाता है, जिसकी वजह से इसमें जो क्लच सेट है ये टूट गया है। और आगे ऐसी जानकारी के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं। प्लीज़ शेयर एंड सब्सक्राइब प्लीज़ माई चैनल।